खर्राटे की समस्या, खर्राटे यानी कि स्नोरिंग की समस्या अगर लंबे समय से बनी हुई है तो इसमें ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ सकती है। यह समस्या अधिकतर केसेस में मोटापा होने की वजह से देखने को मिलती है। इसमें ज़रूरी है कि हम इस समस्या को पूरी तरीके से ठीक कर लें और इसके लिए उचित परामर्श लें। खर्राटे की समस्या को ठीक करने के लिए होम्योपैथी में एक बहुत ही बढ़िया दवाई है ओपियम। ओपियम 200 पोटेंसी में 2 ड्रॉप सुबह 2 ड्रॉप शाम को अगर टंग डोज लेते हैं तो यह दवाई आपके खर्राटे की समस्या को पूरी तरीके से जड़ से ठीक कर देगी।